Excuse me, sir. Yes, quick question for you. Why are you so cute? Everything look better with a view. You've been in a mood, you've been giving hella attitude. What I gotta do to get through to you, I could never lose you. Maybe spend the night out on the town. तू हो जा रहना घनी सिंगर के चाल कमर तेरी लेफ्ट राइट हाल है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि तू अडॉप्टेड है, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला है, बट तेरी शक्ल इस घर में किसी से भी नहीं मिलती है। मेरी शक्ल मिलती है पापा और मम्मा से, आई एम अ हाइब्रिड। तेरी शक्ल किससे मिलती है? सर से पांव तक इस लड़के में इतना एटीट्यूड भरा हुआ है ना, ऐसे पोज कर रहा है जैसे फोटोग्राफर पे भी एहसान कर रहा है। अरे बाप रे, क्या कर रहे हो तुम? मैं मारूंगा तुमको।